वेलकम टू अनदर ब्लॉग। तो गैस मेरा नाम है मोहम्मद अरबाज आलम और गैस मैं बिलोंग करता हूँ झारखंड से। और गैस मैं आपको एक अद्भुत चीज़ दिखाना चाहता हूँ। गैस नेचुरल है और बहुत ही प्राकृतिक है, बहुत ही सुंदर है। और मैं आया हूँ गैस गिरिडीह का नौलखा जो गैस बहुत ही गिरिडीह में फेमस है। बहुत कम ही लोग आते हैं। ये बहुत ही हेवी नज़ारा है गैस। यहाँ पे हम आए गैस और मेरा दोस्त आया है गैस। ये नौलखा डैम से बहुत ही फेमस है। ये कुछ इस प्रकार दिख रहा है, बहुत ही हेवी व्यू है गाइस इधर से भी। और इधर गाइस कुछ काम चल रहा है जो कि और ही अद्भुत दिखने वाला है होगा गाइस। यहाँ का पानी बहुत ही साफ है गाइस और यहाँ गाइस गंदगी जरा सा भी नहीं दिख रहा है, वो ना के बराबर गंदगी है गाइस। और यहाँ का पानी गाइस चेक करते हैं गाइस, बहुत ही ज़्यादा ठंडा है पानी और ब्लू ब्लू कलर का पूरा पानी नज़र आ रहा है गाइस। मस्त है गाइस, नेचुरली बहुत ही खतरनाक है। और यहाँ पर भी कुछ लोग हैं गाइस आए हुए हैं और इधर पे कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है गाइस। जो कि इधर से पानी जब बहेगा गाइस, भर जाएगा बरसात में, तो बहने का जो नज़ारा होगा गाइस वो भी बहुत ही खतरनाक नज़ारा होगा। हम लोग आए हैं गाइस कैमरामैन। सो गाइस मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताता हूँ। हम लोग आए गाइस चप्पल पे और ये सब भी आया गाइस चप्पल पे। हम लोग आए थे गाइस धनवार कुछ काम से और धनवार से 1 किलोमीटर के दायरे पर है ये। हम लोग कहीं आए हुए हैं चप्पल पहन के। यहाँ पे बहुत सारे लोग आए हैं बट ये काम जैसा है बहुत ही मस्त, बहुत ही हेवी काम इसका हुआ है गाइस। और आपको मैं वो दिखाता हूँ। यहाँ पे बहुत सारा काम हो भी रहा है और काम हुआ भी है गाइस। उधर पे भी बहुत सारा काम हुआ है। उस साइड पे अगर चलेंगे तो गाइस दिखाएंगे आपको। इधर गाइस रास्ता पे साइड पे बहुत हेवी चीज़ लगाया है, लोहा का लगाया हुआ, पेंट किया गया। जब साइड में पत्थर लगाया गया है गाइस और बहुत ही हेवी नज़ारा आता है गाइस। अभी शाम में आए हम लोग। तो गाइस ये मछली है, मछली मरा हुआ है गाइस। के लिए रास्ता भी बना हुआ उधर से और यहाँ पर गाइस एक मछली मरा हुआ है। दिखाते गाइस अब। ये मेरा पहला कदम रहा इस नदी के, बहुत ज़्यादा ठंडा है गाइस। मछली मरा हुआ है जी। गाइस मछली मरा हुआ है। जा रहे हम लोग वहाँ पे और वहाँ से गाइस कुछ फ़ोटो क्लिक करेंगे। शाम के टाइम गाइस फ़ोटो बहुत ही मस्त आता है। इधर से सूरज भी है, बहुत ही खतरनाक फोटो आता है, आपको दिखाते हैं। शॉट वे तेरे जितने तो गाले हम लोग वहाँ से अब यहाँ है गाइस। यहाँ कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, रेलिंग लगा हुआ है और गाइस रास्ता भी मस्त है। रास्ता है, गाड़ी भी आते जाते रहते हैं गाइस। भीड़ भड़ा का भी थोड़ा बहुत रहता है। ये मिनी गेट है, आने के लिए पत्थर लगता है। ये क्या का नज़ारा है, बहुत ही नीचे है। यहाँ पर लोग आते हैं। तो गाइस मैं इस ब्लॉग में गाइस समाप्त करता हूँ। तो गाइस आई ब्लॉग अच्छा लगा हो तो गाइस लाइक और कमेंट जरूर करें। तो गाइस सब्सक्राइब भी जरूर करें। तो फिर मिलता है गाइस नेक्स्ट ब्लॉग में।